हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल? ठीक ठाक है। ये देखें, मैंने इसके अंदर पार्टीशन कर दी है। ये जाली लेके आया हूँ अभी। ये तोते जो है ना, तोते, ये वाले तोते, ये मेरी जो डव है ना, इनको घोंसला बनाती हैं, तो ये उनका ना घोंसला जो है ख़राब कर देते हैं। तो मैं ना मजबूर हो के इनको लहदा करना पड़ रहा है मुझे, वरना ये काफ़ी देर उन्होंने इकट्ठे निकाली है। ये देखें, सारा मैंने जो है ना सारा डाला हुआ। ये अभी इधर जाली लगेगी, ये वाली, ये सारी नीचे दरवाज़ा लग गया है, इधर भी जाली लग गई है। इसके अंदर छोड़ेंगे हम। ये देखिए, ये बनाया है ना, ये ज़ेब्रा फिंच ने बनाया है। तो ये ऑस्ट्रेलियन तोते जो है इसके अंदर घुस जाते हैं और सारा उनका घोंसला ख़राब कर देते हैं। ये अभी भी देख लें, ये लड़ाई कर रहे हैं एक दूसरे से। ये देखें, एक दूसरे को मार रहे हैं। अभी ये सेपरेट कर दूंगा। वो देखें, वो डर के ये बैठी हुई है फिंच। ये देखें, मेरा ये जो था खुमरा, इसने भी बच्चा निकाला हुआ है। 2 अंडे थे, एक अंडा तोतों ने ख़राब कर दिया। बच्चा बना हुआ था उसमें, तोतों ने चूंच मार के अंडा तोड़ दिया, वो बच्चा मर गया। ये बच गया।